सवाल नंबर एक औरतें कहाँ बैठकर बातें कर रही थी तेनाली चार ऑप्शन है साचो जवाब थे कुएं के पास बैठकर बातें कर रही थी सवाल नंबर बे पक्षी अपने अपने नीड़ की ओर क्यों जा रहे माटे थे तेनाली चार ऑप्शन है साचो जवाब थे सूर्य अस्त हो रहा था इसलिए जा रहे थे सवाल नंबर त्रन पहली औरत के बेटे में कौन सी विशेषता थी तेना चार ऑप्शन है साचो जवाब थे उसका कंठ मधुर था सवाल नंबर चार इस कहानी में ज्ञान के साथ किसका महत्व बताया गया है तेनाम चार ऑप्शन है साचो जवाब थे आचरण का महत्व बताया गया है सवाल नंबर पांच दूसरी स्त्री ने अपने बेटे को आधुनिक युग का भीम क्यों कहा था तेनामा चार ऑप्शन है साचो जवाब थे वह भीम की तरह शक्तिशाली और बहादुर था सवाल नंबर 6 वृद्ध महिला ने चौथी स्त्री के बेटे को सच्चा हीरा क्यों कहा चार ऑप्शन में साचो जवाब थशे वह संस्कारी था सवाल नंबर सात सामर्थ्य शब्द का समानार्थी शब्द नहीं है आमाती सामर्थ्य नो समानार्थी नहीं तो सम्मुख ત્યાર बाद प्रश्न नंबर बे प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर 1 पक्षी कहां निवास करते हैं पक्षी नीड़ में निवास करते हैं सवाल नंबर 2 गांव की स्त्रिया पानी भरने के लिए कहाँ जाती है जवाब थे गांव की स्त्रिया पानी भरने के लिए कुए हेडपंप, तालाब नदी और नल जैसे स्थल पर जाती है सवाल नंबर त्रन विद्या की देवी किसे कहते हैं विद्या की देवी सरस्वती माँ को कहते हैं चार बहादुर और शक्तिशाली व्यक्ति की तुलना किससे की जाती है बहादुर और शक्तिशाली व्यक्ति की तुलना भीम से की जाती है पाँच कौन से पक्षी का कंठ मधुर होता है कोयल और मैना का कंठ मधुर होता है प्रश्न नंबर त्रन प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक सूर्यास्त होने पर गांव का माहौल कैसा होता है सूर्यास्त होने पर गांव का माहौल बहुत शांत और मनमोहक हो जाता है आसमान में लाल पीली रोशनी फैल जाती है खेतों से किसान अपने घर लौटने लगते हैं गाय भैंस और बकरियां भी अपने बाड़े की ओर दिखाई जाते दिखाई देती है मंदिरों से आरती और घंटियों की आवाज आने लगती है बच्चे खेलना छोड़कर घर लौट आते हैं चारों ओर शांति सुकून और अपनापन महसूस होता है सवाल नंबर बे पहली स्त्री ने अपने बेटे के बारे में क्या बताया पहली स्त्री ने कहा कि मेरा बेटा लाखों में एक है उसका कंठ बहुत मधुर है वह बहुत अच्छा गाता है इसके गीत को सुनकर कोयल और मैना भी चुप हो जाती है लोग बड़े चाव से उसका गीत सुनते हैं भगवान सबको मेरे जैसा बेटा दे इस प्रकार पहली स्त्री ने अपने गायक बेटे की प्रशंसा की है सवाल नंबर त्रन दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की क्या विशेषता बताई है दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में कहा कि उसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता वह बहुत ही शक्तिशाली है वह बड़े बड़े बहादुरों को भी पछाड़ देता है वह आधुनिक युग का भीम है इस प्रकार दूसरी स्त्री ने अपने बेटे के बल का बखान किया सवाल नंबर चार तीसरी औरत के बेटे को बृहस्पति का अवतार क्यों कहा है तीसरी स्त्री ने कहा कि मेरा बेटा साक्षात बृहस्पति का अवतार है वह जो कुछ पढ़ता है उसे एकदम याद कर लेता है ऐसा लगता है मानो उसके कंठ में सरस्वती का निवास हो इस प्रकार तीसरी स्त्री ने अपने बेटे की बुद्धि की तारीफ की थी सवाल नंबर पाँच इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें मेहनती जिम्मेदार और सहयोगी बनना चाहिए परिवार के सदस्यों की मदद करना हमारा कर्तव्य है छोटे छोटे काम करके भी हम माता पिता का सहारा बन सकते हैं साथ ही कहानी हमें संस्कार प्रेम त्याग और आपसी सहयोग का महत्व सिखाती है प्रश्न नंबर चार सोच कर उत्तर लिखिए एक चौथे बेटे की तरह आपने कभी अपने माता पिता की मदद की है कब और कैसे हाँ मैंने भी अपने माता पिता की मदद की है जब मेरी माँ थकी होती है तो मैं घर का काम कर देती हूँ पानी भर देती दे हूँ सामान लाने में मदद करती हूँ और छोटे भाई बहन का ध्यान रखती हूँ आते ते कोई काम करता हो तो अहिया लखवा सवाल नंबर बे इस कहानी में किसका महत्व बताया गया है क्यों इस कहानी में सेवा संस्कार और माता पिता की मदद का महत्व बताया गया है क्योंकि सच्ची महानता गुणों और व्यवहार में होती है दिखावे में नहीं सवाल नंबर त्रन आपको इस कहानी में कौन से बेटे के गुण सबसे अच्छे लगे क्यों मुझे चौथी स्त्री के बेटे के गुण सबसे अच्छे लगे क्योंकि वह बहुत ही सीधा साधा और सरल स्वभाव का लड़का था उसमें किसी तरह का अहंकार नहीं था उसमें नम्रता और सेवा भाव था सवाल नंबर चार वृद्ध महिला ने किसे सच्चा हीरा माना क्यों वृद्ध महिला ने चौथी स्त्री के बेटे को सच्चा हीरा माना क्योंकि वह अपनी माँ की सेवा करता है उसका सम्मान करता है और उनका बोझ खुद उठाता है सवाल नंबर पाँच चौथी स्त्री के बेटे की जगह आप होते तो आप क्या करते तो लखी शिक यदि मैं उसकी जगह होती तो मैं भी अपनी माँ का घड़ा उठाकर घर तक पहुंचाती उनकी मदद करती और उनका सम्मान करती प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित उक्ति कौन किसे कहता है लिखिए एक भगवान सबको मेरे जैसा बेटा दे पहली स्त्री अन्य स्त्रियों से कहती है सवाल नंबर बे लोग बड़े चाव से उसका गीत सुनते हैं आपेलु वाक्य पहली स्त्री अन्य स्त्रियों से कहती है त्रन देखती क्या हो यही सच्चा हीरा है एक वृद्ध महिला चारों स्त्रियों से कहती है चार मेरे बेटे की बराबरी कोई नहीं कर सकता दूसरी स्त्री अन्य स्त्रियों से कहती है पांच बहनों तो गंधर्व सा गायक है न भीम सा बलवान और न ही बृहस्पति सा बुद्धिमान चौथी स्त्री अन्य स्त्रियों से कहती है त्यार प्रश्न नंबर छ पढ़िए और कहानी विकास के क्रम में लिखिए अं अने वार्ता ना तो पक्षी चह चाहते हुए अपने अपने नीड़ की ओर जा रहे थे। उसको बहुत है। वह बड़े बड़े बहादुरों को भी पछाड़ देता है चौथु वाक्य मेरा बेटा साक्षात बृहस्पति का अवतार है पांच वाक्य थे बहन यही मेरा लाल है छठु वाक्य मना करने पर भी उसने माँ के सिर से पानी से भरा

સાચો જવાબ થશે શરીર નિર્બળ બન جاتا છે કે ફાયદો નથી થતો 2 ખેલ કે માધ્યમ સે અમે શું શીખતે હે ચાર ઓપ્શન છે સાચો જવાબ થશે अनुशासन ઓર સમય પ્રબંધન શીખતે હે 3 અસંતુલિત શબ્દ કા વિલોમ શબ્દ ક્યા હે ચાર ઓપ્શન છે સાચો જવાબ થશે સંતુલિત એ તેનો વિરોધી શબ્દ છે 4 આપ સ્કૂલ મે કોન કોન સે ખેલ ખેલતે હે મે સ્કૂલ મે કબડ્ડી ક્રિકેટ खो खो दौड़ और फुटबॉल जैसे खेल खेलता हूँ पाँच खेल हमें तनाव से मुक्त करता है खेल खेलने से मन प्रसन्न रहता है शरीर सक्रिय रहता है और इससे तनाव कम होता है छः खेल हमारे शारीरिक विकास में कैसे योगदान देता है खेल शरीर को मजबूत बनाता है मोटापा कम करता है और शरीर को स्वस्थ रखता है साथ खेल खेलने से हमारे जीवन में कौन से मूल्यों का विकास होता है खेलने से अनुशासन सहयोग आत्मविश्वास सहानुभूति और समय प्रबंधन जैसे मूल्यों का विकास होता है आठ परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए तो उचित शीर्षक आप ही खेल का महत्व नौ परिच्छेद में आए संयुक्त अक्षर वाले शब्द लिखिए तो परिच्छेद स्वास्थ्य नियमित लक्ष्य आत्मविश्वास संतुलित अनुशासन प्रबंधन सहानुभूति शब्द है दस, नीचे दिए गए शब्दों के लिए परिच्छेद भाग तो हिस्सा तन तो शरीर ध्यान तो एकाग्रता कीड़ा तो बीमारियां व्यवस्थापन तो प्रबंधन ध्येय तो लक्ष्य त्यार પ્રશ્ન નંબર આઠ સચ્ચા હીરા કહાની મેં નીળ જગત ઉમ્ર કોયલ ચાઉ શબ્દ જીશ પરિચ્છેદ મેં આતે હે બહ પરિચ્છેદ પડકર લીખીએ તો આપેલા પરિચ્છેદની અંદર આ બધા શબ્દ આવે છે તે ફકરો વાંચવાનો છે અને અહીંયા લખવાનો છે ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર નવ ઢાંચે કે આધાર પર કહાની લખીએ ઓર ઉચિત શીર્ષક દીજીએ અહીંયા કેટલાક શબ્દ આપેલા છે એ શબ્દોને આધારે આપણે વાર્તા લખવાની છે અને તેને યોગ્ય શીર્ષક આપવાનું છે

પ્રશ્ન નંબર દસ અપૂર્ણ કહાની પૂર્ણ કીજીએ અહીંયા પણ એક અધૂરી વાર્તા આપેલી છે એ અધૂરી વાર્તા વાંચવાની છે સમજવાની છે અને તમારા વિચારો મુજબ આપેલી વાર્તાને પૂર્ણ કરી આગળ લખવાની છે મેં અહીંયા વાર્તા પૂર્ણ કરી છે આવી રીતે તમે વાર્તા લખી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર અગિયાર સમાનાર્થી શબ્દ ઢૂંઢ કર ઊંડા વાક્યમાં પ્રયોગ કીજીએ કૌંસમાં કેટલાક શબ્દ આપેલા છે તેનો સમાનાર્થી શબ્દ શોધવાનો છે અને વાક્ય બનાવવાનું છે એક પ્રકૃતિ तो स्वभाव वाक्य बनावी सकाए हर्षित का स्वभाव सरल है बे तारीफ तो प्रशंसा वाक्य बनावी सकाए अच्छे काम की सब लोग प्रशंसा करते हैं त्रण घोंसला तो नीड़ वाक्य बनावी सकाए पक्षी अपने नीड में सुरक्षित रहते हैं चार अभिमान तो गर्व वाक्य लखीशु उसे अपने बेटे पर गर्व है पांच सामने तो साक्षात वाक्य लखीशु हमें गुरुजी से साक्षात दर्शन हुए છ બરાબરી તો સમાનતા વાક્ય બનાવી શકાય સભી બચ્ચો સમાનતા હોની હોય વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીંયા તમે તમને મનગમતા વાક્ય બનાવી લખી શકો છો ત્યારબાદ વિલોમ શબ્દ સહી ઉનકા વાક્યમાં પ્રયોગ અહીંયા વિરોધી શબ્દની જોડી બનાવવાની છે અને તેનો વાક્ય પ્રયોગ કરવાનો છે તો પહેલું થશે આધુનિક તો પ્રાચીન વાક્ય બનાવી શકાય ગુજરાત મેં કઈ પ્રાચીન મંદિર ઓર સ્મારક હે બીજું છે અસ્ત તો ઉદય वाक्य बनावी शिकायत उदय होते सूर्य की किरणें धरती को प्रकाश से भर देती है बड़ा तो छोटा, छोटे से बीज से एक बड़ा पेड़ बनता है। चार, तो दूर। मेरा स्कूल घर के पास है इसलिए मुझे दूर नहीं जाना पड़ता पांच प्रशंसा तो निंदा वाक्य बनावी सकाय अच्छे कार्य की प्रशंसा करनी चाहिए न कि उसकी निंदा छ बलवान तो कमजोर व्यायाम करने से शरीर बलवान बनता है कमजोर नहीं सात वरदान तो अभिशाप समय का सही उपयोग जीवन के लिए वरदान होता है पांच पक्की तो कच्ची वाक्य बनाए गांव में अभी भी कई कच्ची सड़कें हैं। है प्रश्न नंबर तेरह मुहावरों का अर्थ देकर उनका वाक्य प्रयोग कीजिए एक पछाड़ देना अर्थे हरा देना अथवा गिरा देना वाक्य बना भी दुबले पतले युवक ने पुष्टे में पहलवान को पछाड़ दिया बे लाखों में एक होना अर्थतशे विशिष्ट होना वाक्य बनावी શકાય गांधीजी जैसा नेता लाखों में एक होता है 3 इधर-उधर की बातें करना अर्थतशे गप्पे लगाना अथवा व्यर्थ की बातचीत करना वाक्य बनावी શકાય इधर-उधर की बातें करते हुए तीनों मित्र घर लौट आए 4 सच्चा हीरा होना तो अच्छा आदमी होना अथवा प्रशंसा करने लायक व्यक्ति होना वाक्य बनावी है भारत माता का हर सपूत सच्चा हीरा है पांच बराबरी करना तो मुकाबला करना वाक्य बनावी हमारे गांव के पहलवान की बराबरी कोई नहीं कर सकता प्रश्न नंबर चौदह निम्नलिखित वाक्यों के काल पहचानिए और लिखिए एक हर्षित कल स्कूल गया था तो भूतकाल बे वह पढ़ाई कर रहा है तो वर्तमान काल थसे त्रण हम छुट्टियों में यात्रा करेंगे भविष्य काल थे प्रश्न नंबर पंद्रह काल परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए एक तनिशा ने पत्र लिखा भविष्य काल में लिखिए तो वाक्य लिखी किताब पढ़ रहा है काल में लिखिए तो यश किताब पढ़ रहा था त्रन वह स्कूल जाएगा वर्तमान काल में लिखिए तो वह स्कूल जाता है प्रश्न नंबर सोलह निम्नलिखित क्रिया पदों को भूतकाल वर्तमान काल और भविष्य काल में वर्गीकृत कीजिए अ કેટલાક ક્રિયાપદ આપેલા છે તેને ભૂતકાળ વર્તમાન કાળ અને ભવિષ્યકાળમાં વર્ગીકરણ કરવાનું છે તો વર્તમાન કાળમાં લખી શકાય કર રહા હે નાચતા હૈ ભવિષ્યકાળમાં લખીશું જાય લિખેગા ભૂતકાળમાં લખી શકાય ગયા થા ગાતા થા આ રીતે તમે લખી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર સત્તર નિમ્નલિખિત શબ્દો કે અર્થ છે ઢૂંઢ કર લીખીએ એક જગત તો કુએ કા ચબૂતરા બે અવતાર તો પ્રકટરૂપ અથવા જન્મ ત્રણ સામર્થ્ય તો બલ અથવા યોગ્યતા ચાર આધુનિક શબ્દકોષ કે ક્રમ કે આધાર પર લીખીએ એક પ્યાસ પ્રકૃતિ પૂર્વ પથ પછાડના અને પીરોના શબ્દકોષના ક્રમમાં લખી શકાય પ્યાસ પ્રકૃતિ પછાડના પીરોના પૂર્વ અને પંથ ત્યાર પછી બીજા શબ્દ છે એને લખીશું અવિચલ આપત્તિ અંતરિક્ષ ક્રૂર કૌતુક અને ક્ષમા ત્રીજા શબ્દ છે એને લખીશું દ્વાર દર્ભ દાંવ દીર્ઘકાલ દૈનિકી દંશ ત્યારબાદ નિમ્નલિખિત શબ્દો કે બાદ તુરંત આને વાલે શબ્દ ઓર ઉસકા અર્થ શબ્દકોશ ઢૂંઢ કર લીખીએ શબ્દ બાદ તુરંત મેં આને વાલા શબ્દ અને તેનો અર્થ લખવાનો છે અસ્ત તો અસ્તર કપડે કે નીચે લગાયા જાણે વાલા કપડા कंठ तो कंठक कांटा या विघ्न मधुर तो मधुरता मिठास या कोमलता स्वर तो स्वरूप रूप अथवा आकृति क्षमा तो क्षमा लो क्षमा करने वाला प्रश्न नंबर बीस कहानी के आधार पर सही शब्द चुनकर वाक्य फिर से लिखिए उसके कंठ में सरस्वती या लक्ष्मी का निवास है तो लक्ष्मी पर लीटी करिशु वाक्य परिवार बार सरस्वती का निवास है बे मेरा हीरा हंस रहा है कि गा रहा है तो गा रहा है मेरा हीरा गा रहा है त्रण उसका कंठ बहुत मधुर है त्यार पी चौथु भगवान मुझको या सबको मेरे बेटे जैसा बेटा दे तो मुझको पर करिशु कर लखीशु सबको मेरे बेटे जैसा बेटा दे पांचमू वह आधुनिक युग का भीम है त्यार बाद प्रश्न नंबर एकवीस शब्दों को सही क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए अँ आड़ावड़ा શબ્દ આપેલા છે તેને યોગ્ય ક્રમમાં ગોઠવી અને વાક્ય બનાવવાનું છે પહેલું વાક્ય થશે પક્ષી બીજું વાક્ય છે તેને ક્રમમાં ગોઠવી લખીશું મેં કરું ત્રણ ત્રીજું વાક્ય થશે મેરે બેટી કી બરાબરી કોઈ નહીં કર શકતા ચોથું વાક્ય છે તેને ક્રમમાં ગોઠવતા થશે મેરા બેટા સાક્ષાત બૃહસ્પતિ કા અવતાર રહે પાંચું વાક્ય થશે મેરા બેટા લાખો મેં એક त્યારબાદ प्रश्न नंबर 22 सच्चा हीरा कहानी अपने शब्दों में लिखिए एक गांव में चार स्त्रियां कुएं पर पानी भरने गई थी सूर्य अस्त हो रहा था और वे आपस में बातें करने लगी बातचीत करते-करते बात अपने बेटों पर आ गई पहली स्त्री ने अपने बेटे की बहुत प्रशंसा की और कहा कि उसका बेटा बहुत मधुर स्वर में गाता है दूसरी स्त्री ने कहा कि उसका बेटा बहुत शक्तिशाली और बहादुर है तुम्हें આપેલી વાર્તાને છે તમારી રીતે લખવાની છે તમે આપેલા ફકરામાં ફેરફાર કરી તમારી જાતે વાર્તા લખી શકો છો જેની અંદર તમારા શબ્દો ઉમેરી આપેલી વાર્તા આ મુજબ લખી શકો છો તેની શીખ

સ્માર્ટ સાથી પરથી મેળવી શકશો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપ્લિકેશન સ્માર્ટ સાથી પ્લે સ્ટોરમાં આવી ગઈ છે જેની અંદર તમે બધા વિભાગ જોઈ શકો છો તેની અંદર વિવિધ ધોરણ છે ધોરણ ઉપર ક્લિક કરતાં વિવિધ વિષય ખુલશે વિષય ઉપર ક્લિક કરતાં તેની અંદર આવતા પાઠ ખુલશે તેની અંદરથી તમે પાઠ્યપુસ્તક પણ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તેની અંદર આપેલા પાઠમાં ક્લિક કરતાં તમે પાઠની પીડીએફ સ્વાધ્યાયની પીડીએફ સ્વાધ્યયન પોથીની પીડીએફ પાઠના વિવિધ વિડીયોઝ સ્વાધ્યાયના વિડીયોઝ સ્વાધ્યયન પોથીના વિડીયોઝ બધું જોઈ શકો છો અને ડાઉનલોડ પણ માત્ર એક ક્લિકમાં કરી શકો છો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણી એપને સપોર્ટ કરજો ડાઉનલોડ કરજો